नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल टेक्नो गपशप। दोस्तों आज का वीडियो एक फॉलो अप वीडियो है। मैंने कुछ दिनों पहले फायरबोल्ट ब्लिज़र्ड स्मार्ट वॉच का रिव्यू किया था और उस वीडियो में मैंने ये कहा था कि जब भी आप अपने स्मार्ट वॉच को अपने फ़ोन से कनेक्ट करते हैं तो आपके फ़ोन का ऑडियो बाय डिफ़ॉल्ट आपके वॉच में चले जाता है। आई एम गोना शो एन एग्जांपल। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो आपने देखा होगा कि मेरे फ़ोन का ऑडियो बाय डिफ़ॉल्ट मेरे वॉच से आ रहा है एंड दिस हैपेंस व्हेनेवर यू कनेक्ट योर मोबाइल विथ योर स्मार्ट वॉच। तो आज की वीडियो में हम यही देखेंगे कि इस सिचुएशन को कैसे रेक्टिफाई किया जाए। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों अगर आप एक स्मार्ट वॉच यूज़र हैं जिसमें ब्लूटूथ कॉलिंग फैसिलिटी अवेलेबल है, तो आपने नोटिस किया होगा कि जब भी आप अपने फ़ोन को अपने स्मार्ट वॉच से सिंक करते हैं तो आपके फ़ोन का ऑडियो बाय डिफ़ॉल्ट आपके स्मार्ट वॉच में चले जाता है। उस सिचुएशन को रेक्टिफाई करने के लिए आपको ये स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे। आप पहले सेटिंग्स पे क्लिक कीजिए, उसके बाद ब्लूटूथ में, और वहाँ पे जो आपका स्मार्ट वॉच है इन यूज़ करके दिखाएगा, उसको आप फिर से क्लिक कीजिए और आपको 3 ऑप्शंस दिखेंगे, मीडिया, फ़ोन कॉल एंड कॉन्टैक्ट शेयरिंग। आपको जो पहला वाला ऑप्शन है उसे ऑफ़ कर देना है। ये करने से ऐसा करने से आपके फ़ोन का ऑडियो आपके फ़ोन में ही रहेगा। सो व्हेनेवर यू विल वॉच एनी वीडियो, यूट्यूब वीडियो या फिर कुछ भी इंस्टा वीडियो देखेंगे तो उसका ऑडियो जो है आपके स्मार्ट वॉच से नहीं आएगा। तो दोस्तों दैट वाज द एंड ऑफ द वीडियो। आई होप ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आया है तो लाइक करना ना भूलें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए माय नेम इज प्रकाश और स्टे सेफ, स्टे हेल्दी। बाय बाय।